हेलो फ्रेंड, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, अगर सीलिंग फैन के अंदर से इस प्रकार से रगड़ने की आवाज़ आती है तो रूटर स्टेटर से रगड़ता है तो दोस्तों सीलिंग फैन को कैसे ठीक करें। देखिए दोस्तों, इस प्रकार की आवाज़ आती है। दोस्तों ये सीलिंग फैन है, इसके अंदर ये प्रॉब्लम है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम कैसे ठीक होगी, इसके लिए ये सीलिंग फैन के 3 स्क्रू लगे हुए हैं, इनको खोल लेना है और खोल कर देखते हैं दोस्तों इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए जल्दी से इसको एक बार खोल लेते हैं। देखिए फ्रेंड, हमने ये स्क्रू खोल दिए हैं। अब फ्रेंड सीलिंग फैन को खोलते हैं। देखिए दोस्तों, बहुत ही आसानी से ये सीलिंग फैन खुल गया। हालांकि दोस्तों आसानी से ये खुलना नहीं चाहिए, इतनी आसानी से सीट नहीं निकलनी चाहिए। तो दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम हो ये है, जो इसकी ये देखिए आगे की ओर शाफ्ट है, ये पूरी तरह से घिस चुकी है। दोस्तों ये आधे बेरिंग में चली हुई है, कम चली हुई, इस कारण से ये आधी ही घिस चुकी है। दोस्तों ये फुल बेरिंग के अंदर जाकर नहीं चली हुई है, इस कारण से दोस्तों ये आधे बेरिंग में चलने के कारण आधी शाफ्ट जो है घिस गई है। अब हमें फ्रेंड इसको ठीक कैसे करना है। सबसे पहले तो दोस्तों हमें एक बार इसका स्प्रिंग निकाल के रख देना है और दोस्तों इसको बिना स्प्रिंग के ही फिट करके देखना है, टप को लगा के। अगर दोस्तों सीट टाइट रहेगी तो ऐसे ही चला दें, अगर दोस्तों सीट लूज रहे तो फिर खोल लेना है फिर दोबारा से। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इसमें लगा के देखा है, ये सीट लूज है, ऐसे नहीं चलेगा। अब फ्रेंड हमें क्या करना है, और फ्रेंड हमें इसके ऊपर कट लगाने हैं रेती या सेंटर पंच की मदद से, जहाँ पर ये सीट ऊपर की ओर ठीक है जो। तो चलिए जल्दी से कट लगा लेते हैं इस पर। इस प्रकार से दोस्तों आपको भी कट लगा लेने हैं, सीट के ऊपर अच्छे से कट लगा देने हैं। देखिए दोस्तों, मैंने कट लगा दिए हैं सीट के ऊपर। अब फ्रेंड हमें एक बार फिर से इसको ऐसे ही बिना स्प्रिंग लगाए फिट करके देखना है। अगर दोस्तों सीट टाइट रहेगी तो ऐसे ही फिट कर दें। देखिए दोस्तों, हमने इसको फिट करके देखा है, लेकिन दोस्तों सीट फिर भी लूज है, फिर भी इसमें टाइट नहीं फिट हो रही है। तो अब फ्रेंड हमें क्या करना है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। एक बार और खोल लेना है पंखे को, सीट निकाल लेनी है। सो फ्रेंड अब हमें इस प्रकार की एक पत्ती लेनी है, ब्रेक टीन वाली, इस प्रकार की, ये देखिए। तो फ्रेंड इस पत्ती को काट लेना है और काट के इसके बेरिंग सीट के ऊपर लगाना है। इस प्रकार से फ्रेंड इसको काट लेना है छोटी करके, यहाँ से इसको छोटी सी काट कर इसको सीट के ऊपर लगाना है, जो कि दोस्तों पंखे की सीट जहाँ से लूज है। इस प्रकार से ये देखिए, इस प्रकार से लगाएंगे दोस्तों, और इसके बाद इसके अंदर इसका स्प्रिंग भी लगा देंगे। अब देखिए इस प्रकार से इसमें स्प्रिंग को अच्छी तरह से बैठा देंगे और इसके बाद दोस्तों हम पंखे को फिट करके देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इस बार जो इसकी सीट है ये टाइट हो चुकी है फ्रेंड। अब ये सीट इसके अंदर टाइट जा रही है। तो अब फ्रेंड हथौड़ी की मदद से इसके पंखे को उनकी सीट बैठानी है इसके अंदर। तो चलिए इसको फिट करते हैं एक बार। देखिए दोस्तों, इस बार जो इसकी सीट है ये काफ़ी टाइट हो चुकी है, इसके अंदर टाइट जा रही है। इस प्रकार से सीट टाइट रहनी चाहिए। सो फ्रेंड देखिए, ये सीट टाइट हो चुकी है अच्छे से। अब फ्रेंड हमें इसके तीनों स्क्रू लगा देने हैं, तो चलिए जल्दी से लगा लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने पंखे को फिट कर दिया है और पंखा दोस्तों हमारा बिल्कुल ओके चल रहा है। देखिए अब दोस्तों इसके अंदर से रगड़ने की आवाज़ नहीं आती है। देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से ये वर्क कर रहा है। तो फ्रेंड ये देखिए, अब इसके अंदर बिल्कुल भी रगड़ने की आवाज़ नहीं है। चलिए दोस्तों इसके कनेक्शन भी कर लेते हैं कैपेसिटर लगाकर, और फिर इसको चला के देखते हैं। देखिए दोस्तों, हमने इसके कनेक्शन कंप्लीट कर लिए हैं। तो चलिए फ्रेंड अब इसको एक बार चला के देख लेते हैं। तो यहाँ से दोस्तों ये बोर्ड रख लिया है, इसके बोर्ड के अंदर इसके वायर लगाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा ये पंखा बहुत अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है दोस्तों। अब इसके अंदर से रगड़ने की आवाज़ नहीं आ रही है। तो फ्रेंड आप भी इस प्रकार से, अगर आपके सीलिंग फैन में ऐसी प्रॉब्लम आती है तो घर पे ठीक कर सकते हैं आसानी से। सो फ्रेंड आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए।